अब ये लड़ाई मेरे से, अब ये लड़ाई खुद से है। मुझे मेरी आंखों में इज्जत कमानी है, दुनिया के लिए नहीं। मुझे खुद को प्रूव करना है कि मैं किस चीज का केपेबल हूँ, क्योंकि अगर ये वॉर मैं खुद से जीत गया ना, जो खुद को मैं गाली मार रहा था, तो मैं कुछ भी कर सकता हूँ लाइफ में। ये लड़ाई ना उसका प्यार जीतने की, ना किसी रेसलर को हराने की। अब ये लड़ाई खुद से, अपनी औकात।